Assalamu alaikum viewers and welcome to my channel Study Law with Bushra. So today we will discuss kinds of punishment under Pakistan Penal Code Section 53. The reason of discussing this topic is that one of our subscribers mentioned in the comments that he needs a video on this topic. So Zuhaib Khan, here you go. Kinds of punishment under PPC. Before studying kinds of punishment, we need to know what does the word punishment means. So simply, we can say that punishment is the suffering in person or property inflicted by the society on the offender who has been found guilty of crime under law. Society ki taraf se offender par kisi bhi kisam ki suffering inflict karna, kis offender par? Jisne koi bhi crime commit kiya hai law ke under. So the main purpose or main object of awarding punishment is to create such an atmosphere which restrains the people or which deter the peoples of doing such offenses, of doing such crimes, of committing such crime. You can also see the definition of punishment in Black's Law Dictionary. Black's Law Dictionary kya kehti hai ki koi bhi fine, koi bhi penalty jo law ki taraf se ek bande par inflict ki jati hai, jis bande ne crime commit kiya hai, usko hum kehte hain punishment. So jo section 53 hai wo hamare paas total 10 kinds of punishment ko explain karta hai. Number 1 qisas, number 2 diyat, number 3 arsh, number 4 daman, number 5 tazir, number 6 death, number 7 imprisonment for life, aur aage number 8 mein imprisonment ko further uski kinds explain kiye, rigorous aur simple imprisonment, number 9 for feature of property and number 10 fine. So in this video we will only discuss the main 5 types of punishment. Jo pehli 5 punishment hai unko hum is video mein discuss karenge. So the first is qisas. Qisas ka matlab agar hum literal meaning dekhen to iska matlab hai to follow someone's footsteps, theek hai, ki kisi bande ko copy karna, kisi bande ko follow karna, wo kaam jo kisi ek bande ne kiya hai dusra banda bhi wahi kaam kare, usko follow kare. Legal meaning agar iske hum dekhen to it means to shed the blood in repetition. Ab isko further explain karte hain definition ke under ke qisas ka matlab kya hai, ke qisas mein hamare paas principle of equality aata hai, theek hai. Famous maxim jo hai principle of tooth for tooth and eye for eye ka maxim jo hai wo qisas ko deal karta hai. For example, agar kisi bande ne kisi ki aankh ko hurt kiya to dusre bande ki bhi aankh ko hi hurt karna. Ye jo pehli 4 punishments hain ye hamare paas had punishments hain. To hudood law ordinance 1979 ke under ye hame batayi gayi thi. So qisas ko explain karte hain to qisas ka matlab hai ki punishment by causing similar hurt at the own part of body of convict as he has caused to victim or by causing his death, ki usi tarah ka hurt us bande ko cause karna, us convict ko cause karna, usi tarah ka hurt cause karna jis tarah se usne victim ko cause kiya tha, victim ko jis tarah ka nuksan pahunchaya tha, convict ko bhi usi tarah ka nuksan pahunchana ya phir uski death cause karna. तो किसास को हम क्या कहते हैं, किसास जो है हमारे पास हमेशा डेथ के केसेस में दिया जाता है, ठीक है. किसास इज ऑलवेज गिवन इन केसेस ऑफ डेथ. अब हमारे पास कुछ केसेस हैं जिनमें किसास जो है वो नॉन एप्लीकेबल होता है. देयर आर 4 केसेस इन विच किसास इज नॉन एप्लीकेबल ऑन द ऑफेंडर. नंबर 1, वेयर द ऑफेंडर डाइज बिफोर द एनफोर्समेंट ऑफ किसास, कि जहाँ पर ऑफेंडर किसास की इन्फोर्समेंट से पहले ही मर जाता है. नंबर 2, जहाँ पे राइट ऑफ किसास इज वेव्ड बाय. नंबर 3 जो आता है, वेयर द राइट ऑफ किसास डिवॉल्व्स ऑन द ऑफेंडर, जहाँ पे राइट ऑफ किसास डिवॉल्व्स हो जाता है, ठीक है. जहाँ पे डिवॉल्व्स का मतलब क्या है, आयद कर देना, ठीक है. एंड जो नंबर लास्ट है उसमें क्या आता है, वेयर द राइट ऑफ किसास डिवॉल्व्स ऑन द पर्सन हु हैज़ नो राइट ऑफ किसास अगेंस्ट द ऑफेंडर, ठीक है. नेक्स्ट है हमारे पास दियत. दियत का मतलब क्या है, ब्लड मनी, ठीक है, खून बहा जिसको हम कहते हैं. दियत जो है उसका मीनिंग क्या है, कि कंपनसेशन विच इज पेएबल टू द हेयर ऑफ द विक्टम बाय द ऑफेंडर इज ब्लड शेड,
ठीक है। और ये जो कंपनसेशन है ये फाइनलाइज कौन करता है? हेयर्स ऑफ विक्टम, जो हेयर विक्टम के जो हेयर्स हैं, लीगल हेयर्स जो हैं, वो कंपनसेशन फाइनलाइज करते हैं। तो विक्टम के हेयर्स को कॉन्विक्ट की तरफ से वो कंपनसेशन जो है वो ग्रांट की जाती है। ये कोई भी ये वो कंसिडरेशन होती है जो हमारे पास वैल्यूएबल होती है, कोई भी प्रॉपर्टी भी हो सकती है, ठीक है। कि दियत भी जो है वो हमेशा हमारे पास डेथ के केसेस में ही दिया जाता है, ठीक है। इस मीन्स कि किसास और दियत जो है वो साइड बाय साइड है, मीन्स कि वो किसास जो है वो दियत के साथ चलता रहता है। अगर हम नेक्स्ट देखें थर्ड काइंड्स ऑफ पनिशमेंट, तो वो है अर्श, ठीक है। अर्श का मतलब क्या है कि अर्श इज़ अ टाइप ऑफ पनिशमेंट विच इज़ अवॉर्डेड इन मेजर इंजरी केसेस। अर्श जो है वो पनिशमेंट है जो मेजर इंजरी केसेस में अवॉर्ड की जाती है, ठीक है। जहाँ पर एक बंदे की डेथ कॉज नहीं होती, लेकिन आप उस बंदे को इतना हर्ट कॉज कर रहे हैं, उसको इतना डैमेज कर रहे हैं कि वो बंदा इनकैपेबल हो जाता है कोई भी काम करने से, मींस पैरालाइज हो जाता है, कोई कई किसी किस्म का उसका फ्रैक्चर हो जाता है। फॉर एग्जांपल उसका बाजू तोड़ देना, उसकी टांग तोड़ देना, उसका हाथ तोड़ देना, इतना उसको इनकैपेबल कर देना कि वो अब कोई भी काम ना कर सकता हो, ठीक है। तो सेक्शन 337 का पार्ट 2C जो है वो हमें हाशिमा के बारे में बताता है, जिसका मतलब है विथ एक्सपोजिंग बोन्स, दैट इज़ फ्रैक्चर। तो अर्श क्या है? अर्श इज़ अटैच्ड विद द आइडिया ऑफ ग्रेव इंजरी, ठीक है, जहाँ पे आपको मेजर इंजरी कॉज की जा रही हो। हाशिमा जो है वो हमारे पास एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब है ग्रेट, यानी जहाँ आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया जा रहा हो। नेक्स्ट काइंड ऑफ पनिशमेंट है हमारे पास, वो है दमन। दमन इज़ अ टाइप ऑफ पनिशमेंट विच इज़ अवॉर्डेड इन माइनर इंजरी केसेस, वो पनिशमेंट जो माइनर इंजरी के केसेस में अवॉर्ड की जाती है। सेक्शन 337 पार्ट 2A जो है वो हमारे पास बताता है कि दमन वो पनिशमेंट है जो सुपरफिशियल इंजरी केसेस में अवॉर्ड की जाती है, दैट मीन्स विदाउट एक्सपोजिंग बोन्स, ठीक है। जहाँ पे मेजर इंजरी नहीं है किसी भी किस्म की, कोई भी आप बंदे को ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा, बल्कि क्या है, स्मॉलर काइंड ऑफ इंजरी है, लाइक फॉर एग्जांपल मसल्स को कट लग जाना, कोई ब्लीडिंग हो जाना, जो जो कि हम जल्दी रिकवर कर सकते हैं। अर्श में हमने कहा कि वो इंजरी जो हम जल्दी रिकवर ना कर सकें, जो बंदे को इनकैपेबल कर दे, वाइल दमन क्या है, जो जल्दी रिकवर हो सके, बंदा फौरन कैपेबल हो जाए, ठीक है। तो आज की जो वीडियो की लास्ट पनिशमेंट है, लास्ट टॉपिक जो है वो है ताज़ीर। पनिशमेंट ताज़ीर क्या है? एनी पनिशमेंट अदर देन हदूद इज कॉल्ड ताज़ीर, ठीक है। ताज़ीर का मतलब क्या है? कोई भी पनिशमेंट, कोई भी पेनल्टी जो कोर्ट की तरफ से किसी भी बंदे को दी जाती है बाय सीइंग सरकमस्टांसेस, केस के सरकमस्टांसेस को देखते हुए जो पनिशमेंट जजेस अवॉर्ड करते हैं, उसको हम कहते हैं कि वो क्या है, ताज़ीर पनिशमेंट है, ठीक है। ताज़ीर पनिशमेंट जो है वो डिपेंड करती है सरकमस्टांसेस ऑफ द केस, स्टेटमेंट ऑफ द केस, स्किल्स ऑफ द केस और सॉरी स्किल्स ऑफ द जजेस और जजेस के जुडिशियल विजडम को, उनकी स्किल्स को देखते हुए कोर्ट में जजेस की तरफ से दी जाती है उस पनिशमेंट को, उस पेनल्टी को हम कहते हैं कि ये ताज़ीर पनिशमेंट है। इट डिपेंड्स अपॉन द डिस्क्रीशन ऑफ जज, जज की मर्जी पर डिपेंड करता है कि वो किस केस को देखते हुए क्या पनिशमेंट अवॉर्ड करेगा। सो ये थी हमारी वीडियो अबाउट दी काइंड ऑफ पनिशमेंट। तो पहली 5 काइंड्स हमने डिस्कस कर ली हैं, नेक्स्ट 5 काइंड्स हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो स्टे ट्यून टू माई चैनल।